સુરતની સારોલી પોલીસે ગાંજાના જથ્થા સાથે એક ઈસમને ઝડપી પાડ્યો છે જ્યારે બે ઈસમોને વોન્ટેડ જાહેર કર્યા છે સુરતની સારોલી પોલીસે સત્તર કિલોથી વધુના ગાંજા સાથે એક ઈસમને ઝડપી પાડી કાયદેસરની કાર્યવાહી હાથ ધરી છે પોલીસે અંબાબા કોલેજના ગેટની પાસેથી આરોપી અનિલ કરુણાકર બહેરાને એક લાખના ગાંજા સાથે ઝડપી પાડ્યો છે પોલીસે ગાંજાનો જથ્થો આપનાર मुन्ना निरव बहरा तथा गांजा नो जत्थो लेनार पिंटू बिस्नोई ने वांटेड जाहिर करी कायदेसरनी कार्यवाही हाथ धरी छे अमरवन सीपी सर के अगुवानी में हमने नो ड्रग्स इन सूरत सिटी का आयोजन किया है जिसके तहत सारोली चेकपोस्ट पे आर्मड हेड कांस्टेबल विपुल सिंह एवं सिंह और आर्मड पुलिस कांस्टेबल विकास भाई जसवंत भाई वहां पे चेकिंग जो होती है शाम को तो वो डेली कर रहे थे इसके तहत तीस साठ दो हजार पच्चीस को हमें एक बात नहीं भी थी कि एक चेक पोस्ट के थ्रू गांजा का जत्था आ रहा है इन्होंने जो व्हीकल की चेकिंग की तो एक आदमी वहां से फरार हो गया और दूसरे आरोपी को उसने जो माल लेने आ रहा था उसको पकड़ा है उसका नाम अनिल करुणाकर बेहरा है उम्र तैतीस साल मूल गंजा मड़ीसा इसके पास से सत्रह किलो पंद्रह ग्राम जिसकी कुल कीमत एक लाख सत्तर हजार एक सौ चालीस रुपए उसको हमने पकड़ा है जो माल लेना था पिंटू बिसोई ये में रहता है और अभी हम इसमें तपास कर रहे हैं ऑलरेडी टीम उड़ीसा जा चुकी है इसके तहत हमने एनडीपीएस एक्ट के तहत केस रजिस्टर किया और कोर्ट से हमें दो दिन की रिमांड मिली और आगे कार्यवाही हम करेंगे ब्यूरो रिपोर्ट एस ट्वेंटी न्यूज सूरत